ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ 1843 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1901। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਰਾਈਟਰ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਲਿਆ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ 1843 1901 ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਰਾਈਟਰ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੂਜੀ ਥਾਂ ਕੋਈ ਦੂਜਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹ ਰਾਈਟਰ ਬਦਲ ਜਾਵੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਰਾਈਟਰ ਦੀਆਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਐਵੇਂ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ ਉਹ ਡੇਟ ਆਫ ਬਰਥਾਂ ਯਾਦ ਕਰਨੀਆਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਿਲਸਿਲੇ ਤੋਂ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਨ ਔਰ ਸੂਫੀ ਕਾਵਿ ਪਰੰਪਰਾ ਦਾ ਅੰਤਲਾ ਕਵੀ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ। ਫਰੀਦ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਔਰ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਤੇ ਖਤਮ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੂਫੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਿਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਪਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰ ਸਕੇ ਜਾਂ ਜਿਹਦਾ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤ ਨਾਮ ਹੋਵੇ। ਪਿੰਡ ਚਾਚੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਔਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੈ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ। ਪਿਤਾ ਖਵਾਜਾ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼, ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਆਪਣਾ ਗੁਰੂ ਧਾਰਿਆ ਫਕਰ ਉਲਦੀਨ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ ਦੀ ਬਈ। ਲਓ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ। ਜਨਮ ਹੈ ਜੋ 1843 1941। ਅੱਗੇ ਲਾਈਟ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਬਈ। 1843 1901 ਇਹ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਔਰ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਚਿਸ਼ਤੀ। ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਿਲਸਿਲੇ ਤੋਂ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਪਿੰਡ ਹੈ ਚਾਚੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਚਾਚੜਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਬਈ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿਤਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਖਵਾਜਾ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼। ਪਿਤਾ ਖਵਾਜਾ ਖੁਦਾ ਬਖਸ਼ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਫਕਰੁਦੀਨ। ਫਕਰ ਉਦ ਦੀਨ ਇਹ ਸੀ ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਬਈ। ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਭਰਾ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਚਨਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਰਚਨਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਹੈ 271 ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਫੀਆਂ ਨੇ, 175 ਦੋੜੇ ਨੇ। ਰਚਨਾਵਾਂ 271 ਕਾਫੀਆਂ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਾਫੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਚੀਆਂ ਬਈ, ਔਰ 175 ਹੈ ਦੋਹੜੇ ਤੇ ਕੁਝ ਗਜ਼ਲਾਂ ਹੈ ਬਈ, ਕੁਝ ਗਜ਼ਲਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਲਾਮ ਰਚਿਆ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਲਾਮ ਰਚਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦ। ਹੁਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਸੀਗਾ ਇਸ਼ਕ ਬਿਰਹਾ ਹਮਾ ਉਸਤ। ਹੁਣ ਹਮਾ ਉਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਮਾ ਉਸਤ ਸ਼ਬਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਰਬ ਵਿਆਪਕਤਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਉਹ ਸਰਬ ਥਾਂ ਹੈ, ਸਭ ਥਾਂ ਹੈ। ਤੌਬਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਭਗਤੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਲਿਖਤਾਂ ਦੇ ਵਿਸ਼ਾ ਸਨ। ਵਿਸ਼ਾ ਦੀ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੀ ਇਸ਼ਕ ਤੇ ਬਿਰਹਾ। ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਮਾਉਸ, ਹਮਾਉਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਬਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਰਬ ਵਿਆਪਕਤਾ। ਹੋਰ ਮੁਰਸ਼ਦ ਭਗਤੀ ਇੱਕ ਤੋਬਾ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਭਗਤੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਸ਼ਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੂੰ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਪਰੰਤੂ ਵਿਰੋਧ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹਲਕਾ ਵਿਰੋਧ ਹੈਗਾ। ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਜਿੰਨਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ।
बहुत ज्यादा विरोध, सब तो वड्डा विरोध बुल्ले शाह ने किया सी, इतना वड्डा विरोध नहीं कर सकया क्योंकि ये शरीयतवादी कवि हैगा है। तो शरीयतवादी जरा कवि होगा उनका मतलब यह आई है कि उन्हें विरोधता है, उनकी बहुत घट है। तो यह प्रभावित किस तो सी, शाह हुसैन ते अली हैदर। शाह हुसैन अली हैदरवंश, अली हैदर तो प्रभावित सेगा, इन दोनों बंदियां तो प्रभावित है। ते इन्हें अपने मन दे जो इश्क भाव सी, ओ जिहड़ी कुदरत सी, प्रकृति सी, उन्हां नाल एक सुर होके पेश किते है। मन दे अंदर जो भी भाव आए, इश्क दे जिहड़े भाव सी, उस इश्क हकीकी दे जिहड़े प्रभाव सीगे, उन्हें उन्हें कुदरत राही बयान किते ने। एक सुर हो गया कुदरत दे अंदर, मौसम दी, रुख दी, बूटियां दी जदों गल कीती, ते ये जड़ियां गल्लां सी मारूथल पंछी जदों भी गल कीती, तां कुदरत नाल प्रकृति नाल बिल्कुल इक सुर होके, जैवें कि कई बार कई एक शख्सियत दूजी शख्सियत नूं प्रभावित करन लई कह दिंदी है कि तुसी मेरे साहां च घुल चुके हो खुशबू बन के। हुण इत्थे इश्क नूं प्रकृति जिहड़ी है, खुशबू प्रकृति दी, ओह घोलती है, उहदे विच इक सुर कर दित्ता है। इस तरीके दे कई कंसैप्ट है इश्क हकीकी दे। गुलाम फरीद ने है जो कुदरत दे प्रकृति दे एग्जाम्पल लेके उन्हां नूं इक सुर कर दिता है। ये चीज है जो इस दे कलाम दे अंदर हैगी है। ते गुलाम फरीद सी ना जिहड़ा, वह भी चंगा गायक सीगा भाई, चंगा गायक सीगा, गला उहदा बहुत वधिया सीगा। जदों कोई भी बंदा होवे अगर लिखदा है, और लिखण दे नाल नाल अगर वह चंगा गाँदा भी है, जैसे कि सुरजीत पात्र है, चंगा लिखता है, उस दे नालों तरुन्नम दा बहुत वड्डा शायर है, तुसी उहदियां कवितावां सुनो, गजलां सुनो, तां किते ना किते ये चीज़ है, उहदी पॉपुलैरिटी है, उस दे दा एक कारण है। इसी तरीके नाल गुलाम फरीद की अगर गल की जाए तो गुलाम फरीद भी चंगा गायक सी, और उहदी जिहड़ी लिखत दे अंदर काविकता मिलती है, संगीतात्मकता है जिहड़ी वह मिलती है, काविकता ते संगीतात्मकता। कहने का भाव कि जिथे भी तुसी इंजी कोई भी कविता गाओगे, किथे अड़का नहीं लगेगा, किसी भी टून ते किसी भी सिर ते सुर ते तुसी गा सकते हो। और खुद भी एक चंगा गायक सीगा। हुण जे गल की जाए, जे ये जिहड़ा बंदा सी जन्म इहदा चाचड़ा शरीफ होया, चाचड़ा शरीफ जन्म है बहावलपुर के अंदर, ते इंदी जिहड़ी भाषा है वह मुल्तानी मनी जाएगी, और इन्हें मुल्तानी भाषा च या मुल्तानी भाषा नूं सिखर दे विच पहुंचाया इन्हें बई। इंदी जिहड़ी भाषा सी मुल्तानी भाषा बई, हाँ मुल्तानी भाषा सी, वह इंदी सीगी, उन्हें सिखरां तक पहुंचाया। परंतु ये हिंदी, उर्दू, ब्रिजी, सिंधी जबाना का भी इंदे विच रंग प्रभाव देखिया जा सकता है। मुख अगर भाषा की गल की जाए मुल्तानी है, हिंदी, उर्दू, ब्रिज, सिंधी जबाना तो प्रभावित सी। अब्दुल गफूर कुरैसी इनू काफी का बादशाह दसदा है बई, कहिंदा ये बंदा काफी का बादशाह सीगा बई, काफी का बादशाह। हुण काफी का बादशाह की जदों गल की जाए, पर यह किन्ने क्या है, यह क्या है अब्दुल गफूर कुरैसी ने, उसका नाम है जिहड़ा ये दा याद रखना है भाई, अब्दुल गुरेफ गफूर, अब्दुल गफूर कुरैसी। इस बंदे ने कहा सीगा भाई ये काफी दा बादशाह है, पंजाबी सूफी साहित्य च सब तो वध कलाम रचण वाला, सब तो वध जिसने कलाम रचिया है वह हैगा है गुलाम फरीद भाई। ये आपां नूं लैणे याद होनी चाहिए, सब तो वध कलाम, सब तो हज तक आ रहे, हाँ जी, सब तो वध कलाम है जो वह इसने रचिया है। इंदी एक लिखत की अगर आप गल करिए, जिमें मैंडा इश्क भी तू, मैंडा इश्क भी तू, मैंडा यार भी तू, मैंडा दीन भी तू, मैंडा ईमान भी तू,
मेंढा इश्क भी तू, मेंढा यार भी तू, मेंढा दीन भी तू, मेंढा ईमान भी तू। मेंढा मेंढा शब्द आ रहा है बार बार, यह मेंढा शब्द है जो मुल्तानी भाषा के अंदर इनकी वरतों है चंगे पद्धर से की जाती है। काला सिंह बेदी ते गुलवंत सिंह है, काला सिंह बेदी ते गुलवंत सिंह आखते ने यह आधुनिक युग का महान सूफी है। आधुनिक युग का महान सूफी किनू कह, गुलाम फरीद नू, किसने कह है? वह कह है काला सिंह बेदी ने ते गुलवंत सिंह ने, इन दो राइटर ने कहा है। यह सी अपने बई गुलाम फरीद चिश्ती सिलसिले तो संबंधित, पेंड चाचड़ा शरीफ बहावलपुर पाकिस्तान के अंदर, पिता ख्वाजा खुदा बख्श, भाषा मुल्तानी, और इन्हों का व्डा भरा सी इन का मुर्शद से बई फकरुद्दीन। रचनावां 271 काफियां, 175 दौड़े ते कुछ गजलां लिखियां ने, और विशा इश्क ते बिरहा, हमा उस्त परमात्मा की सर्वव्यापकता, तौबा ते मुर्शद भगती, प्रभावत सी शाह हुसैन ते अली हैदर तो सब तो वध कलाम रचिया, काफी दा बादशाह अब्दुल कुरैशी ने कह, कावकता से ते संगीत आत्मकता। काला सिंह बेदी ते गुलवंत सिंह कहिंदे ने कि आधुनिक युग का महान सूफी सीगा। यह गल अपने आपां कर रहे सीगे, यह है गुलाम फरीद की। इस विच बई किसी नूं कोई पुछना होवे तां दसे।